भारतीय मौसम भवन जारी शे एक जैसे कि पिछले 24 घंटे में अगर बारिश का बात करें तो त्रिपुरा के एक जगह में सर्वाधिक बारिश जो है तैतीस सेंटीमीटर तक दर्ज किया गया है जो कि अत्यंत भारी वृष्टिपात के अंतर्भुक्त है वही पूर्वी मध्य प्रदेश में 21 सेंटीमीटर तक बारिश देखने को मिला है अगर हम बात करें भारी से अति भारी वृष्टिपात यानी कि सात से बीस सेंटीमीटर के वृष्टिपात जो है पश्चिम बंगाल पश्चिम मध्य प्रदेश छत्तीसगढ़ उड़ीसा पूर्वी उत्तर प्रदेश हरियाणा में एक दो स्थानों में देखने को मिला है उसके साथ साथ कई राज्यों में भारी वृष्टिपात का प्रभाव देखने को मिल रहा है अगर हम मौसम प्रणाली यानी कि सिनप्ट कंडीशन का बात करें जो हम लो प्रेशर यानी कि निम्न दबाव क्षेत्र बना हुआ था आज गंगे पश्चिम बंगाल को सटे हुए झारखंड के इलाकों में आसपास बना हुआ है अगले दो दिन तक ये झारखंड और उत्तर छत्तीसगढ़ होते हुए आगे बढ़ने का पूर्वानुमान किया गया है वही हमारा जो है दो चक्रवात संचालन देखने को मिला है एक उत्तर हरियाणा और दूसरा उत्तर पश्चिम उत्तर प्रदेश के आसपास वायुमंडल के निम्न भाग में देखने को मिल रहा है और दो ट्रॉफ जो निम्न दबाव रेखा है एक उत्तर पूर्व अरब सागर से लेके जो हमारा लो प्रेशर के साथ सटे शुट, हुए चक्रवात संचालन है उसके तक वहाँ तक बना हुआ है दूसरा एक पश्चिमी आसाम से लेके तेलंगाना तक एक निम्न दबाव रेखा यानी कि ट्रॉफ लाइन बना हुआ है अगर मॉनसून ट्रॉफ यानी कि मौसम निम्न रेखा के बात करें तो इसका जो पश्चिमी भाग है मुख्य रूप से वो जो है अमृतसर से शुरू हो हो रहा है और धीरे धीरे ये जो है देखा जाएगा तो जो पश्चिमी भाग है खास करके ये सामान्य अवस्थान से उत्तर में है वही जो या इसका पूर्वी भाग पूर्व भाग है वो लगभग इसका सामान्य अवस्थान के आसपास बना हुआ है अगर हम बात करें जो आज का मुख्य बिंदु में के बारे में जो अब सक्रिय मानसून का जो स्थिति है आने वाले चार से पाँच दिन तक हमारा जो है देश के मध्य भाग में सक्रिय रहेगा और उसके साथ साथ भारी से अति भारी वृष्टिपात उनको एक दो स्थानों में अत्यंत भारी वृष्टिपात यानी कि 21 सेंटीमीटर से ज़्यादा वृष्टिपात का प्रभाव खास करके देखा जाए तो दक्षिण पूर्व मध्य प्रदेश विदर्भ दक्षिण छत्तीसगढ़ और उसके सटे हुए इलाकों में देखने को मिल सकता है